الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله تعالى، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں، حضرت عباس رضی اللہ عنہ، ان کے بیٹے عبداللہ بن عباس حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کئی چچا تھے، ان میں سے ایک عباس ہیں، حمزہ ہیں، زبیر بن عبد المطلب ہیں، یہ مسلمان ہونے والے چچا ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی ہیں صفیہ، یہ سب عبد المطلب کی اولاد ہیں، عبد المطلب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا ہیں، ان کے 10 بیٹے تھے، تاریخ و سیرت کی کتابوں میں آتا ہے کہ ان کے 10 بیٹے تھے، لیکن سب چچا مسلمان نہیں ہوئے. ابو طالب یہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں، لیکن یہ مسلمان نہیں ہوئے، اور ابو لہب یہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا ہے، یہ بھی مسلمان نہیں ہوا. دونوں مسلمان نہیں ہوئے، لیکن دونوں میں ایک فرق ہے، وہ کیا ہے کہ ابو طالب یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر شفقت کرتے تھے، مہربانی کرتے تھے، نرمی کرتے تھے، اور آپ کو جو ستاتا تھا اس کو یہ سزا دیتے تھے یا ڈانٹتے تھے، روکتے تھے کہ میرے بھتیجے کو کیوں ستا رہے ہو، اور ان کا روب تھا پورے قریش میں، اور انہوں نے ہی آپ کو پالا تھا ابو طالب نے. لیکن اللہ کی مرضی ہے، اللہ جس کو ایمان سے نوازے. واقعہ آتا ہے صحیح مسلم میں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت دی، آخری میں بھی انتقال کے قریب بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ابو طالب کے پاس، جب ان کا انتقال ہونے والا تھا، ان سے کہا کہ یا عمی قل لا الہ الا اللہ اشہد لک بہا عند اللہ، اے میرے چچا جان، آپ لا الہ الا اللہ کہہ لیجئے، میں قیامت کے دن انشاءاللہ تعالی سفارش کروں گا اس کلمے کے واسطے سے کہ میرے چچا نے کلمہ پڑھ لیا تھا، آپ کلمہ پڑھ لیجئے، میری آنکھیں ٹھنڈی کر دیجئے. تو آپ گئے وہاں، ابو جہل اور بھی ایک دو لوگ اور قریش کے مشرکین میں سے وہاں بیٹھے ہوئے تھے، تو آپ نے کلمے کی دعوت دی، انہوں نے کہا کہ اترغب عن ملت عبد المطلب، کہ آپ اپنے والد عبد المطلب کے دین سے اعراض کر رہے ہیں، اپنے بھتیجے کی بات مان رہے ہیں. انہوں نے آر دلائی کہ موت کے ڈر سے آپ کیا کر رہے ہیں، تو انہوں نے آخر میں یہی کہا کہ اگر قریش کی آر کا اور ان کے شرم دلانے کا مجھے ڈر نہ ہوتا کہ وہ یہ کہیں گے
के भतीजे की बात मान ली, मौत से डर गया, अपने बाप का दीन छोड़ दिया, तो मैं तुम्हारी आंख ठंडी कर दे, यानी कलमे की तौफीक नहीं है। तो हजरत आयशा ने या और किसी सहाबी ने पूछा, गालिबन हजरत आयशा ही हैं, कि वो तो आपकी मदद करते थे, आप क्या फ़ायदा पहुँचाएंगे उनको। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उनको जहन्नम से नहीं बचा सकेंगे, इतना हम अल्लाह की बारगाह में अर्ज करेंगे कि वो जहन्नम के बीच में रहेंगे, गहराई के अंदर। तो सिफारिश की वजह से अल्लाह ताला उनको जहन्नम के किनारे ले आएगा, टखनों तक अजाब होगा, टखनों तक आग रहेगी उनके, ये सबसे हल्का अजाब है अबू तालिब को जो दिया जाएगा, और भी जो लोगों को सबसे हल्का अजाब दिया जाएगा वो ये रहेगा। लेकिन हदीस में आता है कि सबसे हल्का जिसको दिया जाएगा तो यगली मिनहुमा दिमागु, वो दो पाँव में जो अजाब हो रहा है उसकी वजह से दिमाग, जैसे हांडी देगची खदकती है इस तरीके से, उसमें जोश मारेगा उसका दिमाग, तो वो समझेगा कि मुझे सबसे ज्यादा अजाब हो रहा है। तो अल्लाह की बारगाह में सबसे ज्यादा बढ़कर वो ईमान है, ईमान नहीं है तो फिर रिश्ते नाते कुछ काम नहीं आएंगे। तो इनको ईमान की दौलत नसीब नहीं हुई। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही फरमाया था कि ए अब्बास और ए सफ़िया और ए फातिमा, तुम अपना बचाव कर लो, अनक़िज़ु अनफुसकुम मिनन्नार फ़इन्नी ला अम्लिकु लकुम मिनल्लाहि शैअन, मैं आखिरत में अगर ईमान तुम्हारे अंदर नहीं होगा, तुम शिर्क से नहीं बचोगे, तो मैं तुम्हारी सिफारिश नहीं कर सकूँगा, तुम्हें दोज़ख की आग से बचा नहीं सकूँगा। अल्लाह अहकमुल हाकिमीन है, अल्लाह ताला ही बादशाह रहेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने खानदान वालों को ये बात बताई। बहरहाल हजरत अब्बास को लेकिन अल्लाह ताला ने ईमान की दौलत दे दी। उन्हीं के बेटे हैं अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इनके बड़े भाई हैं फ़ज़ल इब्न अब्बास, ये तो दोनों मुसलमान थे, चचा मुसलमान चचा के बेटे। जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल होने लगा तो इनकी उम्र 14 साल की थी, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास इंतकाल के वक्त 14 साल की उम्र, लेकिन फिर भी इल्म हासिल किया। हमारे यहाँ के बच्चे 14 साल के क्या शऊर रखते हैं, लेकिन इनकी कई हदीसें मनकूल हैं, डायरेक्ट जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनी है, जो हम तक पहुँची है अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की, उन्हीं में से ये है। और फिर आगे चलकर बड़ा मकाम हुआ, मुफस्सिर कुरान, मुहद्दिस ज़माना ये हुए। कहते हैं वो कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ तो मैंने एक नौजवान से कहा, मेरे दोस्त से, कि आओ यार, सहाबा बड़े बड़े मौजूद हैं, हम लोग तो छोटी उम्र के थे, ज़्यादा हुजूर से हदीसें नहीं सुन सके, तो हम बड़े बड़े सहाबा के पास चलते हैं, इल्म हासिल करते हैं। तो हिम्मत थी इनके अंदर, मेहनत थी, मेहनत का जज्बा था। तो उसने कहा, इनके दोस्त ने, अरे क्यों चक्कर में पड़ रहे हो यार, तुम इतने बड़े बड़े सहाबा मौजूद है, तुम्हें परेशान होने की क्या ज़रूरत है, तुम ये समझ रहे हो कि सारे लोग तुमसे रुजू करेंगे, तुमसे इल्म हासिल करेंगे, छोड़ो ये खाम ख्याली, आराम से रहो, बड़े बड़े सहाबा मौजूद हैं, तुम्हें क्या ज़रूरत है, तुम्हारे पास कोई नहीं आने वाला है। क्योंकि ये ऐसे ही होते हिम्मत पस्त करने वाले लोग, लेकिन जो मेहनती होता है वो कहते हैं, मैंने कहा ये मेरे काम का आदमी नहीं है, मैंने अपना रास्ता अलग इख्तियार किया, मैं जाता था सहाबी के पास, बड़े सहाबी के पास जिनके पास हदीस होती, कभी कभी दोपहर में जाता तो मालूम होता कि वो सहाबी आराम फरमा रहे, तो मैं वहीं उसके दरवाजे पर हुजूर के ख़ानदान के, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा के बेटे, लेकिन इल्म के लिए देखिए ऐसी मेहनत की, तो वहाँ सहाबी के दरवाजे पर मैं लेट जाता और रेगिस्तानी हवाएं चलती और लू चलती, धूल उड़ती, लेकिन इल्म के लिए। फिर जब वो सहाबी उठते और बाहर दरवाजे से बाहर आते, फिर पूछते के फुला हदीस के बारे में बताइए, वो सहाबी कहते अब्बास के बेटे, हुजूर के चचा के बेटे,
तुम हमें कहते, तुम बता देते, हम तुम्हारे घर आ जाते, हमारा जो रिश्ता है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। कहा नहीं, हमें इल्म हासिल करना है, आपके पास इल्म हासिल करने आए। तो ऐसे भी हदीसें सुनी इन्होंने, तब जा करके बड़े आलिम कुरान बने। ऐसे ही नहीं बन जाता इंसान। तो बहरहाल वो सहाबी हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस हदीस के रावी हैं। वो कहते हैं कि एक दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे मैं सवारी पर बैठा हुआ था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौके को गनीमत जाना और कहा, या गुलाम बच्चे सुनो, इन्नी उअल्लिमुका कलिमातिन। चचाजाद भाई ये छोटा है, नौ उम्र उस वक्त हो सकता है, 10-12 साल की उम्र रही हो। बच्चे मैं तुम्हें चंद बातें सिखाता हूँ, उनको गौर से सुनो, ये सबक दिलाता है हमें, ये बात, ये हदीस हमें इस बात की तरफ मुतवज्जे करती है कि अगर हमारा कोई छोटा भतीजा है, बेटा है, भाई है, जिसकी उम्र अभी छोटी है, तो कभी हम साथ में जा रहे हैं, बाजार जा रहे हैं, बस में बैठे हुए हैं, बाइक में बैठे हुए हैं, मारुति से उसको ले जा रहे हैं, तो हम लोग तफरी करते हैं सफ़र के दौरान, लेकिन ये हदीस हमें मुतवज्जे करती है कि ऐसे मौके पर तो तालीम तरबियत का बहुत अच्छा मौका मैसर होता है, वो पूरे दौर पर मुतवज्जे होता है, वरना हाथ का आते हैं बच्चे, तो उस मौके पर हम उनको सिखा दें, मौके को गनीमत जान के। तो फरमाया कि बच्चे मैं तुम्हें चंद बातें सिखाता हूँ, उसको गौर से सुनो। और क्या बातें सिखाई, जो हर बाप को सिखाना चाहिए, हर चचा को सिखाना चाहिए, हर बड़े भाई को सिखाना चाहिए। एहफ़ज़िल्लाह यहफ़ज़का, अल्लाह ताला का लिहाज करो, अल्लाह ताला तुम्हारा ख्याल फरमाएगा, यानी तुम अल्लाह तबारक व ताला के अहकाम की रियायत करोगे, तुम अल्लाह तबारक व ताला से क़ुर्ब हासिल करोगे, तुम अल्लाह से दुआएं करोगे, अल्लाह तबारक व ताला के बारे में अच्छा गुमान रखोगे, अल्लाह ताला तुम्हारा ख्याल करेगा। कुरान मजीद से माखूज है ये हुजूर की नसीहत, फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम वश्कुरूली वला तकफ़ुरून, तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूँगा, मेरी नाशुक्री ना करो। तो फरमाया कि अल्लाह ताला को याद रखो, अल्लाह का लिहाज रखो, अल्लाह ताला तुम्हारा ख्याल फरमाएगा। बंदा अगर अल्लाह के करीब होना चाहता है तो अल्लाह ताला फिर रास्ते खोल देता है उसके लिए, बंदा बस थोड़ा सा बढ़े, अल्लाह से लो लगाए, तो फिर देखिए कि अल्लाह ताला कितना नवाजता है उसको। एहफ़ज़िल्लाह यहफ़ज़का, एहफ़ज़िल्लाह तजिदहु तुजाहका, तुम अल्लाह ताला का तसव्वुर करो, जहां भी रहो अल्लाह का इस्तेहज़ार करो, अल्लाह को अपने सामने पाओगे। ऐसी मुश्किल घड़ी हो आप बेकरार होकर के तड़पिए, अल्लाह को अपने सामने पाओगे, यानी अल्लाह ताला मदद करेगा तुम्हारी, अल्लाह ताला तुम्हारी रहनुमाई करेगा, तुम्हारी रहबरी फरमाएगा, जो भी जरूरत होगी वो पूरी फरमाएगा। दिल एक तड़पने में परे अर्श के पाया, दिल एक तड़पने में परे अर्श के पाया, इस दायरे बेबाल की परवाज तो देखो, यानी एक तड़प जो दिल के अंदर है, एक तड़प से वो अर्श तक पहुंच गया, दिल तड़प के जो अल्लाह ताला को पुकारा उसने अर्श तक पहुंच गया। ये जो परिंदा है बेबाल, इसके पर नहीं है लेकिन परवाज देखिए, उड़ान देखिए, अर्श तक पहुंच गया एक तड़प के जो काम आखिर जज्बाए बे इख्तियार आ ही गया, काम आखिर जज्बाए बे इख्तियार आ ही गया। कुछ इस सूरत से तड़पा दिल कि उनको प्यार आ ही गया, काम आखिर जज्बाए बे इख्तियार आ ही गया, कुछ इस सूरत से तड़पा दिल कि उनको प्यार आ ही गया, यानी अल्लाह ताला को जब तुम तड़प के और अल्लाह ताला का इस्तेहज़ार करके, ख्याल करके जब भी तुम बुलाओगे, अल्लाह ताला तुम्हारे करीब होगा। कुरान शरीफ में इस बात को अल्लाह ने जिक्र फरमाया, वइदा सअलका इबादी अन्नी फइन्नी करीब, जब मेरे बंदे मेरे से मुतालिक सवाल करें तो
कह दो मैं करीब हूं, मैं दुआ करने वाले की दुआ सुनता हूं। हम दूर हो जाते हैं, अल्लाह तो करीब रहता है, हम दूर हो जाते हैं। ونحن اقرب اليه من حبل الوريد, अल्लाह ने फरमाया हम बंदे से उसकी शहरग के भी करीब। शहरग जो मेन रग होती है उसको कहते हैं, जो पूरे जिस्म में फैली होती है, गले तक रहती है, जो फरमाया हम उससे भी ज्यादा इंसान के करीब है। बस शर्त यह है कि बंदा सच्चे दिल से पुकारे, गफलत से नहीं। अम्मन जीबुल मुस्तर इदा दआ, कौन है जो परेशान हाल मजबूर की सुनता है जब वो उसको पुकारता है। वयक्षिफु सूआ, और बुराई को और मुसीबत को हटा देता है। तो ये बात आपने फरमाई कि अल्लाह ताला का तसव्वुर करो, अल्लाह को अपने सामने पाओ। इज़ा सअलता फसअलिल्लाह तआला, जब मांगो तो सिर्फ अल्लाह से मांगो। जैसी बात बच्चे को बात बताने की है, ये अगर ये बातें उसके दिल में रच बस जाए नहीं, पूरी जिंदगी भर उसके काम आएगी। अगर बंदा अल्लाह से मांगने लगे ना और इसकी आदत डाल ले, बस सारी खैर के दरवाजे खुलेंगे। मन फुतिहा लहू बाबु दुआ फकद फुतिहत लहू अबवाबु रहमा, जिसके लिए दुआ के दरवाजे खुल गए उसके लिए रहमत के दरवाजे। किसी से हम लोग सबसे पहले तो असबाब की तरफ लपकते हैं, लेकिन कायदा यह है कि पहले अल्लाह की तरफ लपकना चाहिए, फिर असबाब को तैयार करना चाहिए। लेकिन हम लोग ऐसे दुनिया के हरीस हैं, दुनिया दार हमारी नज़र है, मादा परस्त हमारी नज़र है, हमारा जहन है कि हमें अल्लाह ताला का पहले नंबर पर ख्याल नहीं आता। इज़ा सअलता फसअलिल्लाह ताला, जब ज़रूरत हो तो अल्लाह से मांगो। वइज़ा इस्तअनता फस्तईन बिल्लाह, मदद चाहो तो सिर्फ अल्लाह से मदद चाहो, और किसी से मदद ना चाहो। किसी से सवाल करने की जरूरत नहीं है, मुस्तगनी रहना चाहिए बंदे, अल्लाह मुस्तगनी कर देगा। मदद सिर्फ अल्लाह से मांगो। हम लोग अक्सर मदद मांगने के आदि हो गए, लोगों से मखलूक से मदद चाहने के आदि हो गए, छोटे छोटे काम के लिए बिला जरूरत सवाल करना मखलूक से पसंदीदा नहीं, बस अल्लाह से सवाल करना चाहिए। वजस्तान तफस्तहीन बिल्लाह, واعلم ان الامه لو اجتمعت على ان ينفعوك بشيء لم ينفعوك الا بشيء قد كتبه الله لك, اور جان لو کہ اگر پوری مخلوق وہ اس بات پر متفق ہو جائے کہ تمہیں نفع پہنچائے گی تو وہ صرف اتنا ہی نفع پہنچا سکے گی پوری مخلوق مل کر جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ دی ہے. وان اجتمعوا على ان يضروك بشيء لم يضروك الا بشيء قد كتبه الله عليك, اور ساری مخلوق مل کر کے یہ طے کر لے کہ اس کو نقصان پہنچانا ہے تو وہ نقصان نہیں پہنچا سکتی مگر جتنا اللہ نے لکھ دیا ہے. رفعت الاقلام, قلم اٹھا لیے گئے لکھ کر, وجفت الصحف, اور صحیفے کاپیاں خوش ہو گئی ہیں, یعنی اب گھٹایا بڑھایا نہیں جائے گا. یہ جو عقیدہ ہے کتنا انسان کو مطمئن کرنے والا ہے کہ لوگ کہتے ہیں سازش کر رہے ہیں میرے بارے میں, سازش کر رہے ہیں, کیا کریں گے سازش کر کے؟ اگر یہ عقیدہ ٹھوس ہو کچھ نہیں, بال بیکا نہیں کر سکتے, اور کسی سے امید کیوں رکھیں, کیا فائدہ پہنچا سکتے؟ ایک ذرہ برابر بھی فائدہ نہیں پہنچا سکتے, ساری چیزیں تو اللہ کے اختیار میں ہیں. تقدیر پیدا کرنے والا اللہ ہے, اسباب بنانے والا اللہ ہے, اسباب کا مالک اللہ تبارک و تعالی ہے, تو اسی سے لو لگانا چاہیے. تو بہرحال یہ حدیث ہے, اس میں